स्वागत है दोस्तों आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज मैं काढ़ा बनाने जा रही हूँ। आप लोगों को दिखाती हूँ कैसे मैं बनाती हूँ। जैसे ठंडी गर्म मौसम आ रहा है तो घर में रहो तो ठंडा रहता है, बाहर जाओ तो गर्मी रहती है, तो इसीलिए सर्दी खांसी हो जाती है, गले में खराश हो जाता है। तो ये काढ़ा बना के पियेंगे तो बहुत जल्दी सर्दी खांसी को आराम होगा। आप एक बार घर पे बना के ट्राई करना, तब देखना कितना अच्छा सर्दी खांसी की ठीक करता है मेरा काढ़ा। कितना मैं पानी ऐड करने जा रही हूँ काढ़े में आप लोगों को दिखा रही हूँ। 1 गिलास हमारा पानी है, तो इसे हमें 1 कप बनाना है काढ़ा। इतना हमारा काढ़ा होगा। इसे मैं गैस पे रख देती हूँ। रख के हमें गैस ऑन करना है। अब मैं गैस ऑन कर देती हूँ। मेरा पानी अच्छी तरह से गर्म हो जाए। मैं जो पानी गर्म होने के लिए रख दी थी वो हमारा अच्छे से गर्म हो गया है, उबाल हो गया है पानी का। तो मैं इसमें छोटा चम्मच चायपत्ती ऐड की हूँ और 2 ठे तेज पत्ता। इसमें ज़्यादा चायपत्ती ऐड नहीं करते हैं, नहीं तो कड़वापन आता है, इसीलिए मैं थोड़ा ही चायपत्ती ऐड की हूँ। ये मेरा 4 ठे लौंग है, इसे मैं तोड़ के डालूँगी। इसमें तोड़ के डालेंगे तो अच्छा स्वाद और आएगा, वैसे ही खड़ा नहीं हमें डालना है। अब मैं 2 ठे इलायची ली हूँ, इसे मैं खून के डाल रही हूँ। आप चाहे तो इलायची पाउडर बाज़ार में से ले सकते हैं मार्केट से। ये मेरा अदरक है, इसे मैं अच्छी तरह से खून दी हूँ, इसे भी ऐड कर दी हूँ। मैं थोड़ा सा गुड़ है हमारा, इसे भी मैं ऐड कर दे रही हूँ। इसी में हमारा अच्छी तरह से ये पके। इसे हमें 10 मिनट तक पकाना है अच्छी तरह से, तभी इसका स्वाद अच्छा आएगा। अभी मैं थोड़ा से शक्कर ली हूँ, इसमें ऐड कर दे रही हूँ। थोड़ा मीठा हो जाएगा तो ये अच्छा इसका स्वाद आएगा पीने में। हमारा 10 मिनट हो चुका है, हमारा काढ़ा अच्छी तरह से पक गया है। देखो कितना अच्छा इसका कलर आया है। अब इसको मैं छान के आप लोग को दिखा रही हूँ। मैं कितना पानी ऐड की थी और कितना मेरा जल के हुआ है। देखो मैं पूरा गिलासी भरी थी, इतना मेरा पानी मैं जराई हूँ। इसके बाद देखो कितना अच्छा हमारा काढ़ा बन के रेडी है, कितना इसका अच्छा कलर आ रहा है। आप भी एक बार घर पे ट्राई करना।